हाय फ्रेंड्स, मॉनसून सीज़न इज़ बैक और मॉनसून के आते साथ ही बीमारियां भी बैक। कभी कोल्ड, कभी कफ, स्पेशली बच्चों को लेके रनिंग नोज, ये सारे इश्यूज़ हैं। तो आज का जो हमारा वीडियो है वो है हमारे हीलिंग कोड्स फॉर कोल्ड, कफ, रनिंग नोज, फीवर, जो फ्रीक्वेंटली लोगों को हो रहा है, वायरल जिसे हो रहा है, उन सब के लिए। तो लिख लीजिए, फॉर कोल्ड, कफ एंड रनिंग नोज द कोड इज़ 37932299। मैं रिपीट कर रही हूँ, 37932299। अब जो बहुत जल्दी बीमार पड़ रहे हैं, तो हम कहते हैं इसका इम्यून सिस्टम बहुत वीक हो चुका है, चाहे वो बड़े हों चाहे वो बच्चे हों। तो बच्चों के लिए और बड़ों के इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए हमारा हीलिंग कोड है 3379440003, 3379440003। आपने नोट कर लिया होगा। एंड थर्ड एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट, एनर्जी एंड स्टेमिना। ठीक है भाई, अब बीमार हो गए हैं, बीमार होने के बाद जब रिकवर करते हो समय एनर्जी ड्रेन्ड आउट होती है, स्टेमिना नहीं रहती है और बहुत सारी मल्टीविटामिन्स खानी पड़ती हैं वापस अपनी स्ट्रेंथ गेन करने के लिए। तो एनर्जी और स्टेमिना के लिए हीलिंग कोड है 3703413, 3703413। ये सारे कोड्स मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन करूंगी, सो नॉट टू वरी अगर आप लोग नोट नहीं कर पाए हैं। और ये सारे कोड्स लिखने कैसे हैं ये मैं आप लोग को पहले भी बता चुकी हूँ। जो लोग राइट हैंडेड है वो लेफ्ट थाई पे 3 टाइम्स इन कोड्स को ब्लू पेन से लिखेंगे। जो लेफ्ट हैंडेड है वो राइट थाई पे 3 टाइम्स इन कोड्स को ब्लू पेन से लिखेंगे। अगर बच्चे अपनी बॉडी पे नहीं लिखवाना चाहते हैं या बड़े अपनी बॉडी पे नहीं लिखवाना चाहते हैं, तो आप एक पानी की बोतल लीजिए, उसमें ये कोड्स लिखिए 3 टाइम्स ब्लू पेन से, और उसके बाद उसका पानी आप देना शुरू कर दीजिए। वो बोतल फ्रिज में नहीं रखनी है। अगर फ्रिज का पानी पी रहे हैं तो ठंडा पानी ले लीजिए फ्रिज का, थोड़ा सा उस बॉटल में से वो पानी को यूज़ कर लीजिए। और इन जनरल स्टेमिना के लिए और इम्यूनिटी के लिए आप चाहते हैं कि घर के सभी फैमिली मेम्बर्स के लिए वो यूज़फुल रहे, तो सबको इंडिविजुअली ना लिखना पड़े, तो आप उस बॉटल के पानी को खाना बनाने के लिए यूज़ कर दीजिए। जब आप चाय बनाएं या घर में कुछ भी खाना बन रहा है उसमें वो पानी को यूज़ करिए। सो डायरेक्टली इनडायरेक्टली सब उसको यूज़ कर पाएंगे और सबको उसका बेनिफिट मिलेगा। तो और भी कोई क्वेरीज हैं तो आप लोग प्लीज़ हमें कमेंट्स में दीजिए, तो हम आपकी उन क्वेरीज को, उन प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करेंगे हीलिंग कोड्स, एनर्जी सर्कल के साथ। और ये आप प्लीज़ लिखना शुरू कर दीजिए, जिससे जिनको प्रॉब्लम्स हैं वो तो स्टेमिना के लिए करें, जिनको बुखार हो रहा है, कोल्ड कफ है, वो लिखना शुरू करें। एंड वेट फॉर एटलीस्ट 24 आवर्स टू सी द रिजल्ट। एकदम से बुखार कम हो जाए ज़रूरी नहीं है, मेडिसिन अपनी लेते रहिएगा, डॉक्टर से कंसल्ट करते रहिएगा, बट वेट फॉर 24 आवर्स टू सी द रिजल्ट। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। ये हीलिंग कोड्स जितने ज़्यादा लोगों को बता सकते हैं उनको बताइए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका बेनिफिट ले सकें। थैंक यू सो मच।